So welcome friends. Once again we will start with light, reflection and reflection. In that last lecture we studied about the concave mirror, how the concave mirror is there and what are the definitions which are required for the concave mirror. Now today we will start with convex mirror. So we will start with convex mirror. The same thing as concave mirror, we will have a convex mirror. The same structure will study. So, in order to study the structure, we start with convex mirror. So, this is our hypothetical spherical part. And suppose I have taken this part, okay, and I have silvered it from inside. So they are generally the mirrors which are curved outside. The mirrors which are curved outside. And polished or silvered from inside. So inside silver ही करना, inside से silver ही किया तो बन गया अपना convex mirror. So suppose I will take this as a center, center of curvature, तो ये बन गया अपना principal axis. उसका ये बन जाएगा अपना principal axis. तो ये बन गया center of curvature C. तो ये क्या बन गया इसका radius of curvature. और ये बन गया O. तो क्या बन गया भी? C क्या बन जाएगा उसका center of curvature. अभी now it is not necessary to make the definitions of that. So C will be center of curvature. So it is the hypothetical center of the spherical part of which our convex mirror is made. So last lecture we have done about those diagrams and about those definitions. R will be our, let me recall, radius of curvature. R बन गया अपना radius of curvature. P क्या बन गया अपना? O. हो गया. और ये बन गया मेरा principal axis. इसको क्या बोलेंगे? Principal axis. तो अभी यहाँ पे focus कैसे करेंगे? तो इसको पहले बोलते हैं जो whatever I told you for concave mirror. Concave was also called as converging mirror. Concave was called, concave was क्या बोला था? Converging mirror. क्योंकि concave mirror में अगर मेरा ray आता है, if my ray comes two parallel rays, the principal axis से, तो क्या करते हैं? Focus में converge होते हैं ना अपना? वो होता है focus में converge. लेकिन यहाँ पे it is also called इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं diverging. क्या बोलते हैं इसको? Diverging. तो diverging का मीन क्या है? तो diverge होता है. ray कैसे diverge होता है? Let me show. Suppose let me draw this diagram. ठीक है, सब पाउडर देता हूँ और फिर से बनाता हूँ. ठीक है, तो इधर लिखता हूँ मैं convex mirror और एक एक प्रॉपर्टी उसका स्केल. तो convex mirror इट्स आल्सो कॉल्ड एज, एक क्या होती है, आल्सो कॉल्ड डायवर्जिंग मिरर. अभी डायवर्जिंग क्यों बोलते हैं उसको? वो प्रॉपर्टीज का क्लास करेंगे डायवर्जिंग मिरर. तो ये अपना मिरर है, सपोज ये मेरा मिरर है. Thank you.
ये बन जाएगा आर। और ये ऐसे ही इधर से क्लॉज निकाल रहे हैं तो ये बन जाएगा एस। तो ये दोनों यहां पे appear to meet मतलब एक्चुअली मीट नहीं करते, लेकिन अगर मैंने यहां से देखा सॉरी थोड़ा इसको ठीक बनाता हूं, तो यहां से अगर मैंने देखा देन आई विल नोटिस दैट ये कैसे दिख रहा है, इस पार्ट से आ रहा है ये बात पीछे इधर, तो इस पार्ट से अगर आ रहा है तो मुझे क्या लगेगा, ये देखो ये अगर ऐसे आ रहा है तो ये मेरा मिरर का पार्ट थोड़ा इसको ये देखो ये सपोज ऐसे आ रहा है ऐसे आ रहा है सपोज, तो मैं यहां से देखूंगा तो मैं क्या सोचूंगा कि वो वाकई यहां से आ रहा है दैट कमिंग फ्रॉम देयर। सो यहां पे ये जो फोकस होता है सेकंड, तो सेकंड प्रॉपर्टी में क्या लिख सकता हूं, सेकंड फोकस इज नॉट रियल, सो इट इज वर्चुअल, उसको बोलते हैं वर्चुअल मतलब वो रियल नहीं होता है। सो इसको क्या बोलता हूं, रिफ्लेक्टेड रेज, आपको ध्यान में रखना है ना रिफ्लेक्टेड रेज इंपॉर्टेंट थिंग appear, क्या होता है वो appear to come from focus, तो अपना reflected ray है वो हो जाए आपको appear करता है, appear मतलब you will think that it is appearing to come from the focus, तो आपका जो concave lens था और concave mirror था, concave mirror was converging mirror, whereas your convex mirror will be diverging mirror, कॉन्केव मिरर के लिए एक्चुअल फोकस मिलता रहा, यहां से देखा ना जो वी विल गेटिंग एक्चुअल फोकस दैट इज द रिफ्लेक्टेड रे वर एक्चुअली मीटिंग देयर, सो फोकस वाज रियल, यहां पे फोकस क्या होता है वर्चुअल, इसको बोलते हैं वर्चुअल फोकस। सो दिस टू थिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट इफ यू वांट यू मे नोट डाउन देयर इज नो प्रॉब्लम, ओके आफ्टर नोटिंग डाउन वी विल गो फॉर द नेक्स्ट वन, I'll give you some time. Okay, so that was about the convex and concave mirror. So shall we tackle it? Yeah, we can tackle it. But before that, we will first learn the concept of focal length. So I will explain what is been got focal length. फोकल लेंथ का, तो फोकल लेंथ कैसे है, थोड़ा फोकल लेंथ में क्या होता है, अपना पहले कॉन्केव मिरर, कॉन्केव मिरर में क्या हो रहा है, जस्ट टू टेक यू टेक टू पैरेलल रेज, यहां पे आपका फोकस है ये कैसा है रियल, और सपोज यहां पे सेंटर ऑफ ग्रेविटी ये सी है ये एफ है और ये पूरा कितना है, तो फोकल लेंथ का डेफिनेशन कैसे कर सकते हैं, फोकल लेंथ इट इज द डिस्टेंस बिटवीन, इट इज द डिस्टेंस बिटवीन सेंटर ऑफ कर्वेचर एंड सेंटर ऑफ कर्वेचर or distance between कौन सा भी चलता है distance between pole and focus, so focal length you can consider to be, लेकिन center of curvature and focal length आप ज्यादा use नहीं करते, तो इसको इसलिए simple अपने अपने लिए हम देंगे इसके लिए distance between pole and focus, so bookish definition book से, क्योंकि यहां से अगर यहां लिखा है तो बोलोगे सर सर ये फोकल लेंथ नहीं है, इसका डिस्टेंस फोकल लेंथ जितना है, लेकिन फोकल लेंथ एक्चुअल कौन सा होगा ये बराबर दैट इज द करेक्ट पॉइंट, ओके सो डेफिनेशन बताते समय इट इज द डिस्टेंस बिटवीन किस किस के बीच में पोल एंड फोकस, ऐसा भी क्या होगा, ऐसा भी
सीरियसली सही, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम्स फोकल लेंथ हम सेंटीमीटर में उसको यूज करते हैं. सो इन दिस वे वी हैव स्टडीड अबाउट द कॉन्वेक्स मिरर एंड कॉन्केव मिरर हाउ दे बिहेव. ओके सो आई विल ट्राई टू समराइज दिस थिंग्स फॉर यू सो यू विल नोट डाउन. इसको अगर चाहिएगा नोट डाउन कर सकते हैं. ओके तो उसके लिए मैं लेता हूं पहले फोकल लेंथ ऑफ focal length of concave and convex mirror. Focal length of concave and convex mirror. So पहले लेते हैं concave. कैसे निकालते हैं वो देखते हैं. concave कॉन्केव मिरर के लिए जैसे मैंने अभी डायग्राम बनाया था वही डायग्राम हम फॉलो कर सकते हैं. इसलिए प्रिंसिपल एक्सिस पर लिया, ये मेरा फोकस है, ये मेरा सेंटर ऑफ ग्रेविटी है, तो ये डिस्टेंस बन जाएगा आपका फोकस और ये डिस्टेंस बन जाएगा आपका बन गया. और अगर मैं ले लूं दूसरा सेकेंड वन इफेक्ट है देन व्हाट विल हैपन फॉर सेकेंड वन क्या करूंगा मैं ले लूंगा अपना कॉन्वेक्स सेकंड मिरर का कॉन्वेक्स. अभी कॉन्वेक्स मिरर में क्या बनेगा, कॉन्वेक्स मिरर ऐसे ही बन जाएगा, खाली क्या हो जाएगा ये मेरा ऐसे हो जाएगा, सॉरी अंदर से इसमें सिल्वर होगा कि मेरा प्रिंसिपल ऐसे हो जाएगा और यहां पे अभी ये मेरा फोकस होगा, ये मेरा सेंटर ऑफ ग्रेविटी होगा, ये मेरा हो जाएगा फोकल. यहां पे पोल मान लीजिए इसको, ये पोल ये भी और ये मेरा बन जाएगा फोकल और ये मेरा बन जाएगा. तो अगर मैं दो मिरर लिया देन फॉर कॉन्केव मिरर तो फोकस ऐसा मैंने रखा और यहां से अगर रे आ रहा है तो फोकस इज एट राइट, फोकस इज रियल. So focal length will be also measured from left to right. So it will be positive. ये positive negative negative का क्या फंडा है वो हम इसके बाद में sign convention में याद. इसको क्या है focus will be on right. यहाँ पे क्या होगा focus will be on left. focus will be on left. तो इसका इसको क्या कहते हैं, ये बन गया. तो अभी इसका ये बन गया आपका focal length. अभी रिलेशन बिटवीन आर एंड एफ, नेक्स्ट बन जाएगा आपका रिलेशन बिटवीन आर एंड एफ. तो ये आर बन गया आपका रेडियस ऑफ कर्वेचर एंड एफ बन गया फोकल. तो क्या अगर आपने देखा तो फोकल लेंथ का जो डिस्टेंस है एफ फोकस तक है. आपको मालूम है फोकस मैक्स two equal parts of the line joining center of curvature and your pole. So focus kya banata hai, focus makes exactly two equal parts of the line joining pole and center of curvature. To ye focus ke liye agar ye pole to focus mera distance focal length hai to mathematically I can write r is equal to 2l or ye formula it is a very important formula. सो रेडियस ऑफ कर्वेचर विल बी इक्वल टू ट्वाइस ऑफ द फोकल लेंथ. और इसके क्वांटम भी लिख सकते हैं, उल्टा लिखना है अगर आपको तो क्या लिख सकते हो एफ इज इक्वल टू आर माइनस टू. ये भी इंपॉर्टेंट, ये सेम r is equal to l or f is equal to r. So that was the relation between the focal length and radius of curvature. Are you getting my point? So अभी हम tabulate कर सकते हैं. इसको note down करो. इसके बाद में tabulate करेंगे. What are the concave mirror and convex mirror? What are the main important properties? को note down. Okay बेटा. इसको हो जाने के बाद we will start with the new point. The new point मतलब
इसको भी टैबलेट करते हैं। तो भी टैबलेट करने के लिए आपको क्या क्या इंपॉर्टेंट करना चाहिए, वो अभी छोटा वाला टेबल, टेबल में क्या लिखा था, कौन क्यों नहीं है, ये हो जाएगा आपका कॉन्वेक्स मिरर। एकदम सिंपल मैं आपको पॉइंट बना देता हूं, आपको बोर्ड के लिए भी इंपॉर्टेंट रहेगा और आपको कॉम्पिटिटिव्स के लिए भी इंपॉर्टेंट रहेगा। पहले होता है ये कॉनकेव, मतलब ये कर्व इनवर्स, मतलब ये इनवर्टेड कर्व होगा ऐसा, ऐसा कर्व। Whereas this will be curved outwards. इसका आप सेंटेंस बाद में आपको लिखने के लिए सेंटेंस बना सकते हैं, इसका कुछ प्रॉब्लम नहीं है। आपको ध्यान में रखने के लिए एक एक पॉइंट बना के दे दिया। Also called as converging mirror. इसको और भी क्या बोल सकते हैं, हम इसको बोल सकते हैं converging mirror, क्योंकि वो रेस को कॉन्वर्ज करता है। On the other hand, this one will be, seems to be diverging mirror. So, क्या बोल सकते हैं? Diverging mirror. ये हुआ second part. अभी third चीज क्या है? Third में focus is real. इसका focus real होता है, सही में होता है, लेकिन यहां पे convex के लिए focus क्या होता है? Focus is virtual. तो यहाँ पे फोकस क्या है, रियल है, यहाँ पे फोकस वर्चुअल। इसको क्या बोलते हैं, डाइवर्जिंग बोलते हैं, इसको बोलते हैं कॉन्वर्जिंग बोलते हैं। ये कर्व कैसे होता है, इनवर्स में होता है, ये कर्व होता है आउटवर्ड्स में। तो ये हो गया थ्री पॉइंट, दीज आर द थ्री पॉइंट्स। चौथा पॉइंट क्या है, चौथा पॉइंट है अपना द फोर्थ पॉइंट इज, फोर्थ पॉइंट इज नंबर फोर, फोकल लेंथ। तो अगर इसका फोकल लेंथ मैंने देखा तो ऐसे जब हम लेते हैं, हाँ जब हम लेते ऐसा लिखा और ऐसा किया तो ये यहाँ पर, और अगर मैंने ऐसा किया तो फोकस यहाँ पर। तो जिसका जिसका फोकस राइट पे जाएगा उसका पॉजिटिव हो जाएगा, फोकस लेफ्ट जाएगा तो उसका फोकल नेगेटिव, इसका फोकल लेंथ कैसे आएगा नेगेटिव, इसका फोकल लेंथ आएगा पॉजिटिव। ये फोकल लेंथ का जो मामला है यहां सेट करने में कुछ प्रॉब्लम नहीं है, देयर इज नो प्रॉब्लम व्हेन सेटिंग योर माइंड व्हाट इज एक्चुअली इट इज। सो दीस आर वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, दीस आर वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स व्हिच यू मस्ट नो डाउन, यू मस्ट कीप इन योर माइंड अबाउट द मिरर्स। सो यहां पे आपका पूरा मिरर का जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है कॉन्केव एंड कॉन्वेक्स मिरर का, ये हमने पूरा सीख लिया। इसके बाद हम सीखेंगे व्हाट इज मीन बाय द साइन कन्वेंशन। सो टिल दैट यू नोट इट डाउन। साइन के लिए आपका जो यहां पे ये क्या मिलेगा आपका कॉन्वेक्स और कॉन्केव मिरर, इसको मैंने साथ ये नहीं अगर आया यहां पर आपका कॉन्केव मिरर है तो कॉन्केव बन जाता है, कॉन्वेक्स तो कॉन्केव बन जाता है, ठीक है आपके लिए निकाल सकते हैं ऐसा कुछ। तो अगर मैंने कॉन्केव कॉन्वेक्स दिया तो भी चलता है ऐसा कुछ। नंबर वन, आपको किसी ऑब्जेक्ट का इमेज लेना है तो आपके लिए कुछ कुछ बातें याद रखनी जरूरी है। नंबर एक ऑब्जेक्ट, नंबर दो इमेज, नंबर तीन
नंबर एक ऑब्जेक्ट, नंबर दो ऑब्जेक्ट क्या होता है, ऑब्जेक्ट क्या होता है, जहां से आपका रे आता है अगर वो ऐसे आता है इसका मतलब आप क्या लेंगे, यहां पे आपका ऑब्जेक्ट, यहां पे कैसे, जो अगर मतलब इसका क्या होता है, इफ इफ योर रेज आर कमिंग लाइक दैट, ये क्या होता है, इसको बोलते हैं पॉइंट ऑब्जेक्ट। सो क्या बोलेगा, पॉइंट ऑब्जेक्ट। ओके, और अपन के लिए जो हम ऑब्जेक्ट लेते हैं ये पॉइंट ऑब्जेक्ट की जैसा लेते हैं, तो वो क्या लेते हैं, तो आपके मिरर के सामने कहीं पे, इसको मैं एफ बोलूंगा, उसको सी बोलूंगा, कहीं पे आप एक एरो बनाओ ऐसा, ये बन गया आपका ऑब्जेक्ट। अब इसके बाद क्या करना है, ऑब्जेक्ट से आपको रेज निकालना है, एक ऐसा निकाल सकते हैं, दूसरा ऐसा निकाल सकते, जो कुछ है, तो आप इसको बोलते हैं ऑब्जेक्ट। और बाद में सपोज ये ऐसे आ गया और ये ऐसे आया, कुछ कुछ भी है तरह की, जैसे समझ करो इसको कैसे बन गया, कैसे बन गया, ऐसा है, ऐसा है, ये ऐसा, ऐसे कुछ तो बन गया ऐसा। तो जहां पे वो टू रिफ्लेक्टेड रेज विल इंटरसेक्ट दैट विल क्रिएट योर इमेज। सो आपके लिए वो मैं बताने वाला हूं, डोंट वरी अबाउट दैट, उसको बोलते हैं इमेज। तो ऑब्जेक्ट इज ऑलवेज केप्ट left।
तो अगर ऑब्जेक्ट लेफ्ट को बनता है तो ऑफकोर्स ऑब्जेक्ट से आने वाला रे क्या होगा, लेफ्ट टू राइट, लेफ्ट से आएगा राइट को जाएगा. सो इफ द ऑब्जेक्ट इज एट लेफ्ट, रे फ्रॉम द ऑब्जेक्ट विल बी फ्रॉम लेफ्ट टू राइट. अगर रे लेफ्ट टू राइट है तो इफ आई एम गोइंग इन द सेम डायरेक्शन ऑफ द रे इट इज पॉजिटिव. मेरा रे कैसे चल रहा है, लेफ्ट टू राइट. तो अगर मैं सेम डायरेक्शन में चलूं मतलब मैं लेफ्ट टू राइट जा रहा हूं तो पॉजिटिव. ओके, ऑब्जेक्ट इज ऑलवेज सेंटर द लेंथ ऑफ द मिरर. दूसरा है जो कुछ हम डिस्कस मेजर करेंगे वो कहां से मेजर करेंगे बेटा, ऑफ कोर्स मिरर से. अगर यहां पे मिरर है वहां पे ऑब्जेक्ट है तो मैं डिस्टेंस वहां से नहीं करूंगा. फ्रॉम वेयर आई विल मेजर द डिस्टेंस, आई विल टेक द स्केल एंड गो, आई विल गो टू मेजर द डिस्टेंस फ्रॉम द मिरर. मिरर से वहां तक डिस्टेंस मेजर करूंगा, मेरे पीछे वाला तो मिरर के पीछे ही अगर जो कुछ डिस्टेंस है वो मिरर से आगे. सो जो दोनों भी डिस्टेंस है मिरर से चालू कर दिया दोनों बाजू को यू कैन मेजर. दैट्स व्हाई ईच एंड एवरी डिस्टेंस यू आर मेजरिंग फ्रॉम द मिरर, नॉट टुवर्ड्स द मिरर, मेजरिंग फ्रॉम द मिरर. तो अगर मैं यहां से मेजर कर रहा हूं तो मैं अगेंस्ट जा रहा हूं इसकी. तो इफ यू आर गोइंग अगेंस्ट द डायरेक्शन ऑफ इंसिडेंट रे इट इज नेगेटिव, एंड इफ यू आर गोइंग इन द डायरेक्शन ऑफ द इंसिडेंट रे इट इज पॉजिटिव. इसके लिए फ्रॉम मिरर टू लेफ्ट अगर जाते हैं तो अगेंस्ट जाते हैं नेगेटिव, एंड फ्रॉम मिरर टू राइट जाते हैं उसी डायरेक्शन में जाते हैं उसको बोलते हैं. ओके, इसका मतलब क्या है, ऑल द डिस्टेंसेस मेजर फ्रॉम द प्रिंसिपल एक्सिस टू द अपवर्ड्स आर ऑलवेज टेकन एज पॉजिटिव. ये कन्वेंशन था, एंड ऑल द डिस्टेंसेस मेजर फ्रॉम द प्रिंसिपल एक्सिस टू द डाउन साइड ऑफ द principal axis are taken as negative. So that was all about the sign convention. So ये sign convention को ध्यान में रखने के लिए मैं आपको एक diagram निकाल देता हूँ. Just you hold, you may write down this and then we will make a diagram. And उस diagram से आप concave mirror के लिए convex mirror के लिए sign convention निकाल सकते हैं. अगर आपने concave sign convention दोनों के लिए same है, जैसे मैंने concave को बनाया वैसे ही आप convex को बना सकते हैं. तो यहां से एक ऐसे दिखाओ उसको नेगेटिव बोलो, यहां से ऐसे दिखाओ उसको पॉजिटिव बोलो. अगर ऊपर जा रहे हो तो पॉजिटिव बोलो, नीचे आ रहे हो ऊपर जा रहा है तो पॉजिटिव बोलो, नीचे आ रहा है तो नेगेटिव. सेकंड चीज क्या है आपको याद में रखना है कि आपका जो प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं उस टाइम आपको जो डेटा देते हैं उसमें दो चीजें आपको प्रॉब्लम्स में और ये आपको उस साइन कन्वेंशन में नहीं आएगा, लेकिन आपको ध्यान रखना वेरी इंपॉर्टेंट. आपको लास्ट चीज है आज के लेक्चर की लास्ट पॉइंट है, आपको क्या ध्यान रखना है, व्हाट एवर यू आर डूइंग एट द प्रॉब्लम सॉल्विंग तो आपको डेटा मिलता है. ऑब्जेक्ट इस डिस्टेंस पे रखा है, इमेज ऐसी होती है तो इमेज का डिस्टेंस मेजर करो, मतलब यहाँ पे इमेज का डिस्टेंस. तो प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए यू लेना है आपको ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, वी लेना है इमेज डिस्टेंस, ये सब अपने सेम है. एफ लेना है फोकल लेंथ, क्या करेंगे उसमें पहले लेना है यू, यू को क्या बोलेंगे ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, वी को क्या बोलेंगे इमेज डिस्टेंस, एफ को क्या बोलेंगे फोकल लेंथ. हाँ, आर लेना है रेडियस ऑफ कर्वेचर, ये हो गया यू वी एफ आर बन गया. अभी क्या करना है, इनको बोलते हैं वेरिएबल्स, इनको क्या बोलते हैं वेरिएबल्स. ये आपके प्रॉब्लम का है, ये एक ये तीन और ये एक, इनको बोलते हैं वेरिएबल. सो इफ द वेरिएबल इज वेरिएबल इज अननोन, मतलब क्या, जो आपको निकालने के लिए पूछा है, वेरी इंपॉर्टेंट, ये ध्यान में अभी आप नोट डाउन करके रखो, जब मैं प्रॉब्लम सॉल्विंग चालू करूंगा आपको इस चीज का ख्याल करना पड़ेगा, नहीं तो आपका प्रॉब्लम 101% गलत है. और बाद में मेरे को नहीं पूछा सर मेरा साइन गलत आ गया, मेरा प्रॉब्लम गलत पड़ गया, जहां पर मैंने 30 लिखना था वहां पर मैंने लिख दिया 7. ये होता है. Then, if the variable is unknown, अगर unknown है,
then don't apply sign to it. Answer will automatically come with the required sign. ये आपको ध्यान में रखने के लिए बोल रहा हूं, ये आपका कौन सा भी रूल नहीं है. दिस इज नॉट अ रूल, दिस इज नॉट अ रूल. व्हाइल सॉल्विंग द प्रॉब्लम्स यू हैव टू कीप इट. अगर आपको वेरिएबल पूछा है, सपोज आपको ऑब्जेक्ट डिस्टेंस पूछा है, तो आपको भले ही मालूम हो ऑब्जेक्ट लेफ्ट में रखते हैं वो निगेटिव ही होता है, तो आप क्या करोगे, यू को ऑलरेडी निगेटिव डालोगे एंड यू विल ट्राई टू फाइंड द वैल्यू. योर वैल्यू विल नॉट बिकॉज यू आर पुटिंग यू नहीं, उसको जो है यू लिखो, बाद में यू को ऑटोमेटिकली नेगेटिव साइन बन जाएगा, तब आपको क्लियर भी हो जाएगा कि मेरा प्रॉब्लम सही है, मेरा आंसर सही है, क्यों वो नेगेटिव आ रहा है. तो हाफ प्रोबेबिलिटी है आपका आंसर सही. सो इन दिस वे वी कैन डिस्कस द साइन कन्वेंशन फॉर द मिरर. थैंक यू.